वाह चिंकी बेटा, तुम स्कूल से आ गए। आज एग्जाम था ना, पेपर दिखाओ कितने नंबर आए हैं तुम्हारे। हर बार की तरह 0 आए हैं मालकिन। अरे बाप रे, मेरा सिर ही फोड़ दिया मालकिन ने। कमीने, तूने मेरी नाक कटवा रखी है। हर बार 0 नंबर लाता है। घर में ही रह, मैं बाहर से आती हूँ। अच्छा मालकिन, तुमने मेरे को मारा, आज मैं इसका पूरा बदला लूंगा। सबसे पहले इस कटहल को पूरा खा लेता हूँ और इसको अच्छे से यहाँ पर सजा कर रख देता हूँ उल्टा करके। अब इसको ऊपर बिस्तर बिछा देता हूँ। मालकिन आओ, अब तुम्हें पता लगेगा। दोस्तों, जब तक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जल्दी से कर देना, आने वाली है मालकिन। 我抓着手里捏成棉花糖，什么烦恼不成啊？